यह घटना है 1984 की। एक औरत को उसके दिमाग से अजीब तरह की आवाज़ सुनाई देती है और वह आवाज़ उसे बताती है कि उसके दिमाग में ट्यूमर है, और वह आवाज़ यह भी बताती है कि वो ट्यूमर कहाँ पर है और उसे इलाज कैसे करना है। जब डॉक्टर्स उसके ब्रेन का ट्रीटमेंट करते हैं तो वो देखकर हैरान हो जाते हैं, क्योंकि जैसे कि उस आवाज़ ने उस औरत को बताया था, ट्यूमर वहीं पर होती है और उसे उसी तरह से ट्रीट किया जाता है जैसे कि उस आवाज़ ने बताया हुआ होता है। भले ये सुनने में अजीब लगे, लेकिन ये बिल्कुल सच्ची घटना है।